हेलो दोस्तों, तो आज मुझे बहुत लोग पूछ रहे थे कमेंट में कि दीदी आप लोग के बैग में क्या है। तो मैंने बोला मेरे बैग में चलो आज मैं आपको दिखा देती हूँ। बस न्यू स्कूल खोला भी है तो चलो दिखाती हूँ। तो ये है मेरा न्यू बैग है, रेड कलर का है, अच्छा है, मुझे पसंद है। तो चलो दिखाती हूँ उसके अंदर है क्या। तो यहाँ पर जल्दी जल्दी मैंने उसे ओपन किया। उसके बाद इसके अंदर डायरी है जिसके अंदर मैंने स्टिकर चिपकाया हुआ है। उसके बाद आती है ये वाली बुक जो है हिंदी 2 है और ये है इंग्लिश ये। उसके बाद फिर ढूंढते ढूंढते मुझे मिल जाती है ये मेरी बहुत सारी बुक। ये है कंप्यूटर की, उसके बाद ये है साइंस की, उसके बाद मेरे बालों में बचाना ये है एसएसटी की, और ये आखिरी वाली है मैथ्स। ये मुझे मैथ्स बिल्कुल नहीं पसंद, लेकिन उसके बाद ये है मेरी वह हिंदी 1। उसके बाद ये मैं से पीछे वाली चैनल खोल रही हूँ जिसमें बुक्स रहती है मेरी। तो ये है एक्टिव इंग्लिश जो हमारा वर्कशीट है। उसके बाद आती है ये आर्ट एंड क्राफ्ट। आर्ट एंड क्राफ्ट के बाद आता है ये सोलर स्टडीज़ मतलब एसएसटी है। उसके बाद फिर है ये साइंस, और साइंस के अंदर ये वाली हमें वर्कशीट मिलती है। अरे मैं कितनी बुद्धू हूँ यार, इसके अंदर भी हमें वर्कशीट मिलती है। उसके बाद फिर ये था मेरा हिंदी 2, और इसके अंदर भी हमें ये वाली मतलब वर्कशीट मिलती है। उसके बाद यहाँ पर आके ये मेरी स्क्रैप बुक, एंड उसके बाद फिर ये है मेरी मैथमेटिक्स जो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। उसके बाद ये है ड्राइंग की कॉपी। ये चलो मैं आपको दिखाती हूँ मेरी ड्राइंग। तो ये थी मेरी ड्राइंग, और छुट्टी हो जाती इसी वजह से नहीं थी। और उसके बाद मैं आपको कुछ और दिखाती हूँ। बुक्स अभी ख़त्म नहीं हुए, जीके है। उसके बाद है ये कंप्यूटर। अरे रुको, अरे देखो देखो, ये तो एकदम यहाँ से सेम सेम मैंने पाउच रखा है। चलो, और अभी नहीं, रुको, अभी देखो एकदम कलर सेम सेम, वाटर बॉटल, हाँ नहीं लग रहा होगा। उसके बाद सारी कॉपीज बुक्स को अंदर घुसाने के बाद, चैन बंद करने के बाद अब मेरी कॉपीज़ बुक सही है। उसके बाद मेरी बेस्टी ने मुझे ये दिया था, मतलब कोई कार्ड बना के दिया था, बिकॉज वो स्कूल छोड़ रही थी इसीलिए उसने मुझे दिया थी आखिरी याद में। उसके बाद यहाँ पर फिर मैं अपना पाउच में दिखाती हूँ, मेरे पाउच में मिलता है तो क्या। सबसे पहले डॉम्स का ये वाला स्केल, उसके बाद ये नटराज का स्केल, हाँ दो स्केल रखती हूँ। उसके बाद ये वाली पेंसिल डॉम्स की। उसके बाद फिर मुझे मिलती है ये वाले 2 शार्पनर्स। उसके बाद ये वाले 2 चिम्बुक जो मुझे बहुत बहुत पसंद है। ओके, लाइक कर देना वीडियो को। ओके बाय, मैं अगली बार आऊँगी। ओके बाय।